Namaskar and welcome to another chit chat session of KKT Gup Shup, where we get to know our students, the senior concert section, but here we also have someone from the junior concert section. Having siblings is something that a lot of us have wanted, and today's episode we have our twins, Ipshita and Lavanya Gosain. Interviewing them is our little enthu cutlet, Hansika Singh, who does have an elder sibling, but they have a gap of 10 years. So let's tune in and see how these three girls get to know each other and take us on their journey of dance, on their journey of learning, and on their journey as siblings. Hello, Ipshita, Lavanya, Didi. So let me begin by saying that your performance was absolutely incredible. मुझे बहुत अच्छी लगी. And let's begin with the questions. So मेरा पहला question आपसे ये है कि what drives you to dance? I mean, you've been in dance class for as long as I can remember. So आपने dance class कब join करी थी and what inclines you to dance? Thank you so much, Hansika. And yes, we love dancing too. And then, so as for when we started dancing, we were like between 5 to 6 years old, and mamma lai thi dance class hame because hame itna kuch pata nahi tha dance ke bare mein. And और उस टाइम पे हम बहुत सारी एक्टिविटीज भी कर रहे थे. yes, जैसे ऑब्वियसली पेरेंट्स करवाते हैं एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज, तो हमने चेस किया था एंड चेस हमने पापा के बोलने पे किया, हमने सीखा बिकॉज ही लव्स चेस एंड टिल नाउ ही प्लेज चेस, बट एंड वी ऑल्सो लव इट, बट वी हैव नॉट कंटिन्यूड इट. वी कंटिन्यूड इट टिल 6th or 7th क्लास एंड ऑल्सो इसकी रेटिंग भी थी एंड हम दोनों को एक साथ प्रैक्टिस भी करना पड़ता था, उसमें भी पढ़ना पड़ता था. और इस टाइम पे हम अबैकस भी कर रहे थे, तो उधर भी हमें बहुत प्रैक्टिस करनी होती थी. सो इतनी सारी एक्टिविटीज थी, बट हमने जो हमारा डांस है वो हमारा बहुत सेंट्रल है और मतलब वही एक हमने वही चूज जो हम अभी लाइक बचपन से जो हम एक्टिविटीज कर रहे हैं हमने सिर्फ डांस चूज किया था कंटिन्यू करने के लिए. Because we like it so much. So, yahi cheez hai which drives us to dancing. Because it's so nice. It's enjoyable. Interesting, enjoyable. Yes. That's awesome, both of you. So, tell us something about the journey. The journey that you have had. Prarambhik se Visharad tak. You know, itne sare exams. So many years of hard work. And, I mean, just looking at you. Aapne itna sada effort dala, everyone. Because whenever I would look at Madhuri Didi, Divya Didi, Aastha Didi and of course Isha Didi, so unko dekh ke I would always think ki this requires so much of perseverance and you know kitna hard work karna hota hoga. But I had examples in front of me, my immediate seniors, you guys. Aap logo ko dekh karte bhi dekh ke it was like nahi, effort dala to ho sakta hai. Because I had not seen the rest of my seniors. I came to Kinkani Dhwani when I was 8 years old. So obviously I hadn't seen their journey, but I had seen your journey. So it made me think that I could do it. So how has this pleasant journey been like for you? Thank you, Hansika. We never thought we will be an example to you. Talking about the exam journey, like time passed obviously and hume pata hi nahi chala ki time kaise nikalta gaya, because जो हमारी फर्स्ट और नहीं जीरो और फर्स्ट ईयर जो था वो तो सिर्फ प्रैक्टिकली था एंड दैट वाज इजी. बट जो हमारे थ्योरी एक्चुअल थ्योरी शुरू हुआ था वो हमारा थर्ड ईयर से शुरू हुआ था. जैसे लाइक फर्स्ट और सेकंड ईयर सिर्फ जीरो, फर्स्ट सेकंड ईयर सिर्फ प्रैक्टिकल था, बट थर्ड ईयर से थ्योरी आया एंड थ्योरी वॉज अ लिटिल टफ फॉर अस. लाइक देयर वर बायोग्राफीज एंड आई पर्सनली डोंट लाइक बायोग्राफीज दैट मच, सो थोड़ा टफ लगा मुझे वो सब एंड थोड़ा बहुत बोरिंग भी था, बट ऑफकोर्स देर वर सम इंटरेस्टिंग पार्ट्स आल्सो. देर वर इंटरेस्टिंग पार्ट्स लाइक इन विशारद, प्रीवियस ईयर वी हैव गिवन विशारद प्रथम एंड
there were interesting very interesting topics like Naikas, Naika and Navrasas, which we daily do in class, and the practicals which we had done in our exam were also very interesting, and the theory became really wide, like year to year it increases, so it's a little tough to remember all that. So yes, and hum agar examples lag rahe tumko hamare bhi examples se like class se, लाइक हमने बड़ी दीदियों को लाइक आर सीनियर्स हमने उनको भी देखा है एग्जाम्स के साथ, हमने स्कूल का भी एग्जाम मैनेज करना है, लाइक ईशा दीदी, दिव्या दीदी, आशा दीदी, माधवी दीदी, इन सबको हमने देखा है. एंड इवन प्राची, क्योंकि जब हम अपना थर्ड ईयर का एग्जाम दे रहे थे, फोर्थ ईयर का एग्जाम दे रहे थे, तो प्राची के प्री बोर्ड चल रहे थे, क्लैश हो रहे थे उसके प्री बोर्ड डांस एग्जाम्स के साथ, सो वो स्टिल क्लास में आ रही थी, एग्जाम्स के लिए पढ़ रही थी, फिर वो अपना प्री बोर्ड के साथ मैनेज भी कर रही थी, तो हमें भी देख के लगा उसको भी दैट हम भी मैनेज कर लेंगे अपना नेक्स्ट ईयर जब हमारा बोर्ड्स होगा. सो यस, एंड ऑब्वियसली तुम्हें भी हमसे फायदा होता है, जैसे हम तुम्हें सिलेबस देते हैं, तुम्हें हम उसका तुम हमारे साथ डांस करते हो, नेक्स्ट आइटम सीखते हो, एंड तुम्हें ज्यादा अब जैसे तुम्हारे लिए जो एग्जाम है वो ज्यादा जो प्रैक्टिकल है वो थोड़ा इजी हो जाएगा, बिकॉज जो चीजें अब हम कर रहे हैं तुम वो पहले से ही सीख चुके हो, तो तुम्हें वो ज्यादा अच्छे से याद हो सकती है. सो या, दैट इज इंस्पायरिंग. सो हाउ हैज बीन ट्विन्स, यू नो, ईटिंग टुगेदर, स्टडिंग टुगेदर, स्लीपिंग टुगेदर, गोइंग टू स्कूल टुगेदर, डांसिंग टुगेदर, बीन लाइक फॉर यू? कभी सोचा है कि मुझे उससे बड़ा होना है? Has either of you ever thought that what would have happened if the age gap between us would have been more, or you know, sharing chocolates and everything? कैसा लगता है? I mean, I have a brother who's 10 years older than me, so it's very different for me. आप लोगों के लिए कैसा है? No, you didn't ask that question right now. So, जैसे कि obviously हम twins हैं. एंड टीचर्स हमारे बीच लाइक स्कूल में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज रहती हैं, एंड बचपन में हम दोनों ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा टीचर्स को प्रॉब्लम होती थी, हम सेम कपड़े भी पहनते थे, हम लोग बर्थडे में जब भी स्कूल जाते थे हम सेम कपड़े पहन के जाते, हमारे लिए सेम ही चीज़ें खरीदी जाती थी, एक जैसी मतलब सेम पूरा सेम चीज़ें खरीदी जाती थी, बट ऑब्वियसली हम लोग चीज़ें शेयर भी करते हैं, एडवांटेज है हमें कि like, ये कभी कभार हमें हेल्प करते नहीं रहते हैं. हाँ, लाइक यू हैव अ फ्रेंड बिसाइड यू एंड वी कैन ऑलवेज शेयर थिंग्स विद ईच अदर लाइक जो हम दूसरे दोस्तों से शेयर नहीं कर पाते हैं. एंड ऑब्वियसली मैं इसके मींस जैसे ये थोड़ी मेरे से 2 मिनट बढ़ी है ये, एंड हम लोग क्लोथ्स भी एक्सचेंज कर सकते हैं, क्लोथ्स एक्सचेंज करते हैं हम, एंड थोड़ा अपनी हम एक दूसरे हम अपनी बातें शेयर करते हैं, लाइक जो भी डीप थॉट्स होते हैं, लाइक पर्सनल चीज़ें होती हैं वो भी हम शेयर करते हैं, बिकॉज हमारे पास है लाइक कोई है जिससे हम शेयर कर सकते हैं, बट जो हर रोज नहीं होता. बट मैं एक ऑब्वियसली बड़ा भाई चाहती थी, मुझे कभी ट्विन का ने ऑब्वियसली मुझे तो कभी कभार बहुत डिसएडवांटेज लगता है, बिकॉज मुझे बड़ा भाई लाइक ही मतलब तुम्हें वो ज्यादा अलग फील होता है जब तुम्हारा कोई बड़ा भाई होता है. यस, कि तुम्हारा एक बड़ा भाई है, थोड़ा यू नो प्रोटेक्टिव फील होता है, अब ये मेरी बहन है. बट द बेस्ट थिंग इज दैट वी आर वेरी क्लोज, एंड बचपन में लाइक पता नहीं था, बट अब जैसे बड़े हुए हैं तो अच्छा लगता है दैट आई हैव अ ट्विन सिस्टर. यस. सो गाइस, टेल अस, हाउ डू यू मैनेज टू strike the impeccable balance that you do between academics and your passion? Kaise hota hai? How do you manage everything? Padhai bhi, dance bhi, aur co-curricular activities bhi, aur tab bhi sab cheezon mein acha hona? Kaise kar pate ho aap? So, jo academics hai, academics ke jo ilawa hum other activity karte hai, wo sirf dance hai. Baaki sahi humari hobbies hai. लाइक जैसे और हम डांस को हॉबी में इंक्लूड नहीं करते हैं, वो हमारे लिए एकेडमिक्स की तरह ही इम्पोर्टेंट है. सो जैसे मेरी जो हम दोनों की लाइक थोड़ी सी सिमिलर हॉबीज हैं,
जैसे शी पेंट्स, मतलब ये बहुत अच्छा पेंटिंग करती है. आई बीन पेंटिंग सिंस आई वॉज अ चाइल्ड. लाइक मेरी मॉम भी एक आर्ट टीचर है, सो ऑफकोर्स उनने लाइक पेंटिंग सिखाई थी मुझे बचपन में. एंड बचपन से ही मैं अभी भी पेंट करती आ रही हूँ. लाइक वेन एवर आई एम फ्री आई पेंट अ लॉट. एंड लाइक हम दोनों को नॉवेल्स पढ़ना बहुत पसंद है. जैसे मुझे थ्रिलर और एडवेंचरस नॉवेल्स पसंद है, जैसे हैरी पॉटर सबने ही पढ़ी होगी, जो बहुत फेमस सीरीज है. एंड आई हैव ऑल्सो रेड पर्सी जैक्सन, जो मुझे बहुत अच्छी लगती है. हम दोनों वेब सीरीज भी देखते हैं, लाइक वी आर इन टू के ड्रामास. लाइक ड्यूरिंग दिस क्वारंटाइन आई हैव वॉच्ड सो मेनी के ड्रामास. लाइक हर दिन मैं के ड्रामा तो देखती हूँ. एंड देन अदर वेब सीरीज ऑल्सो लाइक वैम्पायर डायरीज, स्ट्रेंजर थिंग्स. सो इन सब में हम दोनों को इंटरेस्ट है. एंड ऑल्सो म्यूजिक, लाइक वी लाइक टू हेयर म्यूजिक अलॉट. लाइक वी आर ऑल्सो इंटरेस्टेड इन के पॉप, विच इज कोरियन पॉप. लाइक ऑफकोर्स आर फेवरेट बैंड इज BTS एंड वी लव देम सो अलॉट. सो इट्स नॉट अ बिग डील टू मैनेज ऑल दीज थिंग्स. लाइक जो चीजें हमें पसंद होती है उनके लिए टाइम निकल ही जाता है. सारी चीजें अच्छे से होता है. यस ओके. तो आप मुझे अपने first performance with King Kini Dhwani, tell us something about that. Kaisa tha wo experience? And I mean, obviously it must have been daunting because you started dancing at a very early age. So uske bare mein kuch bataiye. So hamara jo pehla dance tha in King Kini Dhwani, it was Clouds, and wo humne World Dance Day mein kiya tha. Aur like wo प्रॉपर लाइक प्योर क्लासिकल डांस नहीं था वो. एक लाइक हम नर्सरी राइम के ऊपर डांस कर रहे थे और वो ऑफकोर्स अक्का ने गाया था. एंड लाइक हम देखते थे कि बड़ी दीदी जो मीन्स हमने छोटे में देखा था वो कॉस्ट्यूम्स में थी, बट हमने पहना था हमने वाइट सूट एंड ग्रे दुपट्टा. एंड वी सॉ हमने देखा था हम उनको डांस प्रॉपर डांस करते हुए देखते थे. एंड हम सिर्फ जंप करते थे. yes. वैसा वैसा था. एंड फिर हमने बहुत सारी परफॉर्मेंसेस में पार्टिसिपेट किया, जैसे हमने फोक डांस भी किया है, हमने बहुत सारे डांस भी किया. yes. जैज भी किया हमने, और हमने बहुत सारे डांस ड्रामास में भी पार्टिसिपेट किया है. तो बेस्ट हम लाइक फोक डांस में जो था वो तो हरियाणवी था जो हमने किया. वो बहुत मजा आया था उसमें करने में. बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था हमारे लिए. एंड ऑफकोर्स और उसके बाद लाइक हमने बैले भी देखा है कंगना को करते हुए. एंड बाकी जो उसने बच्चों को भी सिखाया था वो सब हमने देखा है. एंड फिर उसके बाद हमारा जो पहला हमने सुपर सीनियर्स के साथ किया था वो हमने मंगलाचरण किया था. तो फिर वहां से हम प्रॉपर क्लास करना, हम आगे आगे सीनियर्स के साथ भी डांस करने लग गए थे, परफॉर्मेंसेस करने लग गए थे. So now that we are talking about performances, so of course tumne ye series shuru ki hai, like you were the first one to perform Swagatam Krishna, and you are in the junior concert section. It wasn't even sat by seniors. So. Yes, and it was basically and specially choreographed for you. And तुम्हें कैसा फील हो रहा है? बिकॉज सबसे हमारे लिए अभी तक कोई पर्सनली कोरियोग्राफ नहीं किया है, आइटम कोरियोग्राफ नहीं हुआ है. एंड यू आर दी फर्स्ट जूनियर ऑन, तुम फर्स्ट जूनियर हो जिसके लिए ये आइटम कोरियोग्राफ हुआ है. एंड तुम अपना एक्सपीरियंस बताओ कि तुम्हें कैसा फील हो रहा है, और ये तुमने ही सीरीज शुरू की है, तो तुम अपनी एक्सपीरियंस बताओ. स्वागतम कृष्णा, स्वागतम कृष्णा हैज अ वेरी क्लोज, आई मीन इट्स एन आइटम विच इज वेरी क्लोज टू माई हार्ट. एंड आई विल I mean, I cannot express in words the amount of gratitude I feel for Akka to have ever given this opportunity to me. And I feel, I mean, I'm really obliged. And thank you so much, Akka. और क्योंकि मैंने तो अच्छी तरह से I had given up all hope. I was very hopeless. मुझसे नहीं होने वाला ये, because I don't know. I had just stopped believing in myself. And it was only because of the hard work, the perseverance, and the, you know, the energy, the effort that Akka put into me, that I was ever able to perform this. Matlab, seriously, unke bina I would never have even imagined to think of being able to execute this. And I don't know, I seriously can never thank her enough.
or can't even express this in words. And I don't know, I'm lost for words. So thank you so much, Akka. So of course, yes, हमें भी इस सीरीज में परफॉर्म मजा आ रहा है हमें देखने में एंड सबको इंडिविजुअल चांस मिल रहा है एंड हमने भी परफॉर्म किया है एंड हमें पुराने और नए आइटम्स देखने का भी मौका मिला है हमें चांस मिला है और भी आइटम्स होते रहेंगे और भी लोग करते रहेंगे बट जो ऑनलाइन परफॉर्मेंस है वो एक एक चैलेंज है बिकॉज ऑडिटोरियम में ओनली लिमिटेड पीपल वर अलाउड या फिर लिमिटेड पीपल ही आते थे बट इन हमारी जो वीडियोज हैं वो यूट्यूब पे जा रही है एंड इट हैज इंक्रीज्ड आवर रीच बिकॉज अनलिमिटेड पीपल जो है वो देख सकते हैं हमारी वीडियो एंड तुम बहुत छोटी हो जैसे सो इज इट स्केरी फॉर यू और इज इट चैलेंजिंग सो व्हाट डू यू थिंक I think it is both, in both circumstances, stage performance maybe and online performances maybe. Both the emotions have this proportion, क्योंकि क्या होता है ना stage performance में you have that connect with the audience. You go on to stage, you do something and गलती से कुछ गलत हो गया and you're looking at the audience and suppose it's your parents or चलो कोई भी हो so they give that odd expression, that look and you are left to wonder yourself कि आपने क्या गलत किया फिर you have to think आप वो सही क्या था and then you got to think कि उसके बाद क्या था तो इस एक split second की confusion में बहुत कुछ हो जाता है and you forget the whole thing so that is one aspect of the stage performance ठीक है फिर online performance में क्या है there is more reach in fact unlimited reach कितने भी लोग देख सकते हैं so जैसा कि आप लोगों ने बोला कि ऑडिटोरियम में कम लोग आ सकते हैं तो उस कम लोगों के नंबर में से भी ओनली अ लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल हैव दिस नॉलेज ऑफ डांस ये ऑनलाइन में कितने भी लोग हो सकते हैं एंड गलती से भी एक अननोटिस्ड मिस्टेक इफ इट गोज ऑन टू यूट्यूब देन दैट पर्सन विल नोटिस इट सो यू गेट माई पॉइंट इसमें मिस्टेक्स नोटिस करने का बहुत ज़्यादा चांस होता है Also, online performances, especially pre-recorded ones, in fact, only pre-recorded videos, mein you have this, you have this score of retakes. जैसे आपने वही गलती भी करी and आपको वही look भी फिर से मिला, but what you say is pause, let's take a retake. ये retake is not possible on the stage. So I think everything has its own advantages and disadvantages. So yeah, it's both scary, challenging, but of course enjoyable at the same time because dance remains dance. So, जैसे कि हमने जो सारे performances किए हैं, हमने और जो सारे performances हो, हमने decide सारे performances, हमने learn और उनको perform हमने online ही किया है. And classes हमारी online classes चल रही हैं. पहले अब तो summer holidays चल पढ़ रहे हैं तो पहले 4 times a week थी बट अब एक दिन हो गया है बिकॉज सिर्फ मार्गम का सो यू टेल अस दैट तुम्हारा ऑनलाइन क्लासेस का एक्सपीरियंस कैसा है और अब जैसे कि हम वंस अ वीक ही आएंगे तो तुम्हारा क्या कहना है इसके बारे में ओके ऑनलाइन क्लासेस एंड आई थिंक नॉर्मल डांस क्लासेस में फर्क तो बहुत है एंड मैं ऐसा नहीं बोलूंगी दैट आई प्रेफर वन ऑफ देम बट ऑफकोर्स Online classes are very new for us. The surreal feeling of connecting with your guru, with your friends is new and we are accustomed to normal dance classes. But even these gloomy situations when we get to learn, it symbolizes the fact that there is always this silver lining, So I think that normal dance classes do not really have a match. But at the same time, online classes have provided us this forum to learn new things. And since the time online classes were introduced, the number of days had increased. From 2 it increased to 4. So of course I was learning more. And what could have been better for me? And of course, just as you said, ki ab ek class ho gayi hai, so I am going to be eagerly waiting for Saturdays because ek class ek hafte mein. Also, mummy aur pareshan hongi mere se because I am going to keep her busy all the time. So yeah, I guess online classes have been good for me abhi tak, and I hope they will continue to
be good for me and I'll learn more, I suppose. So yes, I do look forward to those hugs, those warm hugs from Akka. But at the same time, I think this is the best option that we have. I miss you too, baby. I miss all my babies. I miss the closeness. I miss the cuddling. I miss all of that. But I'm right here. And as soon as this lockdown situation is over, we'll be back together again. But till then, this is all we have. At least we get to dance together. We get to see each other. We get to chat and laugh and learn new things and do fun stuff, even though it's only in ether. Imagine in a world where we didn't have even this option, that would have been really tough, wouldn't it? But now that you've enjoyed today, and we loved getting to know you and Lavanya and Ipshita, let's wait for next week, because remember, that's a special week, isn't it? Looking forward to catching all of you on our next episode of Super Solo Saturdays next week. Till then, have fun.